देख सकते हो इधर पुलिस कार आ चुकी है। कार में बैठता भैया। देख सकते हैं यहाँ पर पुलिस कार आ चुकी है, नया बुलेट आ चुका है। ये देख मैंने उड़ा ही दिया। ये देखो कितनी स्पीड में भैया एक बार पुलिस की कार में बैठा है, एक बार पुलिस की कार इधर है पुलिस की कार। पुलिस कार में बैठ सकते हैं क्या? देखना पड़ेगा। भैया से बैठ सकते हैं। ये देखिए, लो है भाई, ये देखिए बैठ सकते हैं। होली